बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टुडे वी डिस्कस वूपिंग कफ, जिसे पर्टोसिस भी कहा जाता है। अच्छा, पर्टोसिस को हम वूपिंग कफ कहते हैं और ये हाईली कंटीजियस होते हैं, मतलब एक बच्चे से या एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कन्वर्ट होता है। ये बैक्टीरियल डिजीज़ होता है। जो ब्रुटीला पर्टोसिस एक हमारे पास बैक्टीरिया वो काज करता है। अच्छा, इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा कफिंग होती है, ठीक है ना, मतलब वूपिंग साउंड आती है। मतलब एक कफ जब बंदा कर लेता है, जब बच्चा जब दूसरा कफ करता है उसके दरमियान क्या होता है, वोमिटिंग सा आ जाती है या सांस बंद हो जाती है। वूप एक मतलब वूपिंग आवाज़ उसमें आती है। वूपिंग कफ को हम मतलब 100 डेज़ कफ भी कहते हैं। और ज़्यादातर जो होता है ये सब्सिक्वेंट मतलब मंथ्स तक भी जा सकता है, वीक्स तक भी जाता है, ठीक है ना। और 100 डेज़ कफ भी इसको कहा जाता है। मोस्टली ये जो कॉमन है ना, बच्चों में कॉमन है। और ज़्यादातर जो होता है ना, ये रात के टाइम इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। मतलब बच्चों को दिन में इतनी कफिंग नहीं आती जितनी रात को आती है। तो इसलिए हम इसको वूपिंग कफ या पर्टोसिस भी कहते हैं। अच्छा, पर्टोसिस जो होती है एक्चुअली ये हाई कंटीजियस डिजीज़ होती है। जो हमारे पास प्रोक्सिमियस एक वो होता है बैक्टीरिया, वो काज करता है। अनकम्फर्टेबल फीलिंग्स होती है, मतलब इसमें पेन भी होता है, मतलब बहुत ज़ोर देती है एक बच्चे को। फॉर एग्जांपल आपने कई बच्चे को देखे हों जो ज़्यादातर रात के टाइम वो कफ़ करते हैं, तो उनकी एक अजीब सी आवाज़ आती है, वूफ टाइप लाइक उसमें आवाज़ आती है। अच्छा, चिल्ड्रन जो टिपिकली हमारे पास बीमार होते हैं, जिनको ये पर्टोसिस होती है, तो वो मतलब उनको मैंने पहले ही कहा कि उनको सांस लेने में ज़रा मसला होता है, तो उनको डीप ब्रेथ की ज़रूरत होती है। सही ना, जब एक वो कफ़ कर लेते हैं और दोबारा वो कफ़ करते हैं। इसका एजेंट जो होते हैं इसके डिफरेंट है। इसमें ब्रुटीला पर्टोसिस है, ग्राम पॉजिटिव रॉड शेप होता है। ब्रुटीला जो पर्टोसिस है हेमोफिलियस है, इसमें एडिनो वायरस है। और जो 5 नंबर पे है वो ब्रोंकी सेप्टिका। मतलब डिफरेंट एजेंट्स है ये जो हमारे पास वूपिंग कफ काज कर सकते हैं। तो इसके बाद जो है नेक्स्ट हमारे पास है वो इसकी जो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल है। मतलब इसके अपने वैक्सीन आते हैं, इसमें 5 मतलब डोजेज़ होती हैं। फर्स्ट डोज होता है वो 6 वीक्स में लगाया जाता है, जब फिर नेक्स्ट डोज जो इसका होता है वो 10 वीक्स में लगाए जाते हैं। और थर्ड डोज होता है वो 14 में, इसी तरह। सो बूस्टर डोज आजकल अगर आप देखें मतलब ये जो कोरोना वैक्सीन है उसके साथ भी बूस्टर डोज लगवा रहे हैं, जिन्होंने साइनोवाक या सिनोफार्म लगाई हैं और यूरोप जा रहे हैं या मतलब दुबई कहीं जा रहे हैं, तो इसका भी एक बूस्टर डोज होता है, वो 16 to 18 मंथ में लगाया जाता है। और फिर 5 ईयर में जो होता है इसका बूस्टर का सेकंड डोज वो बच्चों को लगाया जाता है। मतलब ये हम क्या करते हैं, एक्टिव इम्यूनाइजेशन करते हैं। आज इंक्यूबेशन पीरियड वो इसे कहते हैं, मतलब कि इसी टाइम में बीमारी जो होती है ना वो अपने आप को दिखाती है। फॉर एग्जांपल इसके साइन एंड सिम्टम्स शो होते हैं, तो इसमें जो मिल्ड क्या इसके इंक्यूबेशन पीरियड में कौन से साइन एंड सिम्टम्स होंगे, इसमें हमारे पास रिस्पायरेटरी सिस्टम्स होते हैं, फिर जो होते हैं कफिंग इसमें होती है, ठीक है ना। और इसके बाद जो स्नीजिंग या रनी नोज इसमें होती है, सही है। तो ये हमारे पास इंक्यूबेशन पीरियड में ये चीज़ें आती हैं, ठीक है ना। और 7 to 10 डेज़ जो है ना इसका मोस्टली बच्चों में जो है ना वो इंक्यूबेशन पीरियड है। अच्छा, इसके बाद जो नेक्स्ट लाइफ वो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है कि ये ट्रांसमिट कैसे होता है। अच्छा, हमारे पास जो ड्रॉपलेट्स होती हैं वो माउथ से या नोज से आ जाते हैं, और मतलब ठीक है ना, या मतलब आप कफिंग करते हैं उससे ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं, ठीक है। या एक बंदे के साथ आप क्लोज कॉन्टैक्ट में हैं, ठीक है। तो इसी तरह ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन या मतलब एक बच्चे से दूसरे बच्चे में ये कन्वर्ट होता है, ठीक है ना। और ये हमारे पास क्या होता है, मतलब ऑलरेडी मैंने कहा स्नीज कॉन्टैक्ट थ्रू कॉन्टैक्ट, ज़्यादातर ये बच्चों में कॉमन होता है क्योंकि वो मतलब इतने समझदार नहीं होते हैं, मतलब ना वो इतना गैप रख सकते हैं, मतलब ना मतलब वो अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं कि यार हम दूसरों लोगों को इन्फेक्ट ना करें। वाइल जो एडल्ट होते हैं वो दे आर मोर कॉन्शियस अबाउट दैट। लाइक जैसे कोरोना में देखें उन लोगों ने कहा था कि आप 6 फीट तक कम अज़ कम फासला रखेंगे, कि मतलब आपकी जो ड्रॉपलेट्स हैं या स्नीज़ है उससे कोई दूसरा बंदा इन कॉन्टेक्ट ना रहे। तो इसलिए बच्चों में ज़्यादातर ट्रांसमिशन की बहुत जल्दी होती है, क्योंकि स्कूल्स में, या हम आगे पढ़ेंगे कि स्कूल में ज़्यादातर स्कूल वाले बच्चे जो होते हैं वो इन्फेक्ट होते हैं इसमें। अच्छा, जो ज़्यादातर होते हैं इसमें क्या होते हैं, जो स्कूल प्री स्कूल बच्चे होते हैं 3 to 5 ईयर्स के बच्चे होते हैं, उनमें ये कॉमन होता है। जो न्यू बॉर्न्स होती हैं या प्रेग्नेंट लेडी जो होती हैं उनमें ये कॉमन होता है, ठीक है ना। प्री स्कूल जो होते हैं मतलब ज़्यादातर 50% केसेज जो होती हैं उनकी आती है, और फीमेल्स में ये कॉमन है मेल से, ठीक है ना। मेल्स में ये इतना नहीं होता एज़ कम्पेयर टू फीमेल जो होता है। अच्छा, इसके बाद जो है हमारे पास पैथोजेनेसिस है, मतलब इसका ये किस तरह काज करता है। इसमें क्या होता है, मतलब ये बैक्टीरिया फॉर एग्जांपल बदन में आ गया तो ये यहाँ पे क्या करेगा, लिबलेट्स करेगा जो हमारे पास एंटीजन इंटॉक्सिन्स होते हैं, तो ये पैथोलॉजिकल चेंज आएगा हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक में, ठीक है। नेज़ोफेरिंक्स टू ब्रोंक्यूल्स तक ये आएगा, तो हमारे पास चेंजेस आएगी, कहाँ पे मतलब कफिंग होगी, चेस्ट मतलब चेस्ट डिस्कम्फर्ट होगा, तो ये यहाँ पे इसके बाद क्या होगा, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा, म्यूकोजा जो होता है और सिक्रीशन अपेयर जो होता है, उसके बाद ये लोकल एपिथेलियम डैमेज करेगा, ठीक है ना। मतलब सिम्टम्स यहाँ पे देखें, ये जो सेकेंड लाइन है यहाँ पे सिम्टम्स अपीयर होंगे, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल आपके बदन में बैक्टीरिया आ गए और उसने मतलब फॉर एग्जांपल वो प्रोडक्शन कर दी है और ये स्प्रेड हो रही है, तो ये क्या करेगा, फिर अपने सिम्टम्स
क्या करेगा, ज़ाहिर करेगा। तो ये इसके बाद क्या होगा, पर्टोसिस डिजीज़ एक बच्चे को हो जाएगा। अच्छा, इसी तरह इसकी जो है हमारे पास क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है 3 है। एक बैक्टीरियल स्टेज है, इसको हम पैरोक्साइल स्टेज भी कहते हैं, जो 0 to 2 वीक्स होता है। फिर हमारे पास सेकंड स्टेज है स्पाज़मोडिक स्टेज 2 to 4 वीक्स होता है। यहाँ पे मतलब आपके सिम्टम्स मोर कॉमन होते हैं। और कन्वल्सिव स्टेज देखें लास्ट 2 वीक्स जो होते हैं, इसको हम हीलिंग स्टेज भी कह सकते हैं। जो थर्ड स्टेज है, इसमें जो मतलब क्या होता है, बंदा होता है ना वो मतलब एक उसकी हीलिंग स्टार्ट हो जाती है, उसकी रिकवरी स्टार्ट हो जाती है, ये जो थर्ड स्टेज में होते हैं। और कितने स्टेज को हम स्टार्टिंग स्टेज भी कहते हैं, या मतलब फर्स्ट स्टेज होते हैं, वो इसको भी हम ये कहते हैं, जो 0 to 2 वीक्स होता है। अच्छा, एंटीबायोटिक्स मोस्टली मतलब ये 3 एंटीबायोटिक जो होती हैं इसकी ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं। एक एरिथ्रोमाइसिन है, एक एजिथ्रोमाइसिन है और एक क्लेरिथ्रोमाइसिन है। मोस्टली जो होती है ये इसकी ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती है।